जैसे किसान भाइयों को बताना चाहता हूँ, ये मैसी चाहे 10-35 हो, चाहे मैसी की 10-35 ट्रैक्टर हो, चाहे 72-50 ट्रैक्टर हो, मैसी की जो भी ट्रैक्टरें हैं उसमें क्या होता है, बाँसुरी लगती है। ये बाँसुरी है, ये बाँसुरी में ओरिंग लगती है। ये ओरिंग अगर कट जाएगी तो आपकी हाइड्रोलिक नहीं उठाएगी, क्योंकि पंप से सीधा ये टापे में आया है, ये बाँसुरी पूरी टापे में। और इसको लगाने के लिए ओरिंग आपको ये 16 नंबर 2 नट खोलना पड़ता है। ये प्लेट उठा के आप निकाल के बाँसुरी निकाल सकते हैं, उसमें ओरिंग लगा सकते हैं। ये 72-50 और मैसी की जो भी ओल्ड मॉडल गाड़ियाँ हैं, न्यू मॉडल गाड़ियाँ हैं, उसमें ये दिया गया है। आप इसको क्लच दबाए रहेंगे तो इसकी हाइड्रोलिक नहीं उठाती है मैसी में, क्योंकि इसका हाइड्रोलिक पंप पीछे लगा हुआ है। क्लच दबाने के बाद इसकी जो है न्यूट्रल हो जाता है। और मेरी अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें। धन्यवाद।